डिलीवरी मंगाते हैं, मंगाई तो वाला सामने से आएगा, पेमेंट यहीं से उठाएगा, यहीं पेमेंट करेगा। प्लेस ऑर्डर। ऑर्डर प्लेस कर दीजिए। इसका घर कहाँ पे है? सामने हमारा घर 10 कदम। आज पता चलेगा ही। साइन हो गया है गौरव प्रताप सिंह, और ये समय है गेहुआ सागर रोड, मतलब 5 मिनट हम लोग के घर पहुंचे हैं। शॉर्टकट मारा यहाँ पे। और इसको ये नहीं अब ये पता। देखो, इधर देखो, इसका घर ये है, हमारा घर ये, मतलब वॉकिंग डिस्टेंस 5 कदम की दूरी पे। और उसको ये नहीं पता है कि गेट खोलते ही घर ही है मेरा। वो आएगा ऐसे, ऑर्डर पिकअप करेगा, यहाँ 2 मिनट में ला के दे देगा। 2 मिनट लग जाएगा। बेचारे को अरे बाइक स्टार्ट करते ही आवाज से ही यहाँ तक पहुँच जाएगा वो। उसको होली टिप देना पड़ेगा। टिप कर देंगे।